हे गाइस, मेरा भी नाम नॉब देखे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज भी हम बात करेंगे रियलमी नार्जो 50 के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप अपने फोन में देखिए, सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आकर देखिए एडिशनल सेटिंग्स पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ ऑप्शन दिया आता है कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड वाला, तो आप क्लिक कीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जीबोर्ड पे क्लिक कीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए प्रेफरेंसेस पे क्लिक कीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेस ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसा आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड के वॉल्यूम को भी कंट्रोल कर सकते। एंड अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो स्टेप देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो स्टेप देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।